नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर M.K. गुप्ता, एलर्जी एवं चेस्ट रोग विशेषज्ञ आँच हॉस्पिटल दुर्गापुरा से। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे खर्राटों की बीमारी या स्लीप एपनिया पे। खर्राटे आना एक आम बात है। अमूमन हर आदमी को कभी न कभी किसी भी टाइम खर्राटे आ सकते हैं, लेकिन खर्राटों के साथ में अगर आपका शरीर भारी हो या मोटापा हो, दिन के समय आपको नींद आती हो, काम करते समय झपकी आती है, गाड़ी चलाते समय नींद आती है, या आप फ्री बैठे हो तो झपकी आ रही है दिन में, बार बार आपको रात को यूरिन की समस्या रहती है, या फिर आपको अचानक से रात को सांस रुक जाता है और आप उठ खड़े होते हो और थोड़ी देर बाद वापस हो जाते हो। अगर इनमें से कोई सा भी साथ में सिम्टम है तो ये एक स्लीप एपनिया की इंगित करता है। तो ऐसे समय में ऐसे अगर आपको शिकायत है तो आपको अपने स्लीप एपनिया विशेषज्ञ से मिलना चाहिए। वो आपको एक स्लीप इवैल्यूएशन टेस्ट करेंगे जो ये बताएगा कि आपको स्लीप एपनिया की रिस्क है या नहीं है। अगर आपको स्लीप एपनिया की रिस्क है तो वो फिर एक स्लीप स्टडी या पोलीसोनोग्राफी की एडवाइस करेंगे। पोलीसोनोग्राफी स्लीप स्टडी एक सिंपल सा टेस्ट होता है जिसमें रात को एक मशीन के द्वारा हम ये चेक करते हैं कि आपको स्लीप एपनिया है या नहीं है और कौन से ग्रेड में है। ये माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर 3 ग्रेड होते हैं। उसके अकॉर्डिंग ही इसका ट्रीटमेंट डिसाइड होता है। दोस्तों, स्लीप एपनिया का ट्रीटमेंट करना क्यों जरूरी है ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। स्लीप एपनिया में बेसिकली क्या है कि रात को ऑक्सीजन की कमी हो जाती है शरीर में, तो शरीर के पूरे अंग को, लीवर हो, किडनी हो, हार्ट हो, इनको ऑक्सीजन की पूरी सप्लाई नहीं मिल पाती, जिसकी वजह से अन्य बीमारियां भी बन जाती है। जिन लोगों को डायबिटीज की शिकायत है उनका शुगर कंट्रोल नहीं रहता है अगर वो स्लीप एपनिया के शिकार हैं। अगर किसी को ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो उनको बीपी उनका कंट्रोल नहीं रहता दवाई लेने के बावजूद भी, उनको हार्ट अटैक होने की संभावना ज़्यादा रहती है। इसके अलावा ब्रेन इन्फार्क्ट या हेमरेज होने की शिकायत ज़्यादा रहती है। तो अगर आपको स्लीप एपनिया है, आप इसके रिस्क में आते हैं, आपको अगर ये जो मैंने बताया वो सिम्टम है, तो आपको स्लीप एपनिया विशेषज्ञ से मिलना चाहिए और इसका समुचित इलाज लेना चाहिए। अगर आपको इससे संबंधित कोई भी क्वेरी है तो वो आप हमारे फेसबुक पेज पे जाके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम आपको जल्दी जल्दी इसका रिप्लाई करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।